Welcome back to my channel, and today I am going to review this Maybelline Fit Me concealer. The shade number is 25 medium, and packaging wise it's very simple, and I got it in Flipkart sale at 150 rupees. The price is higher than this, but I got it in sale in cheaper price, so it's I'm feeling very lucky. So this is the packaging, and very simple packaging it is. And you have to shake it well before use. And medium color, medium 25 iska shade hai. And chaliye main aapko ek swatch karke pehle dikhati hu. So ye kuch aisa hai iska swatch, thoda light hai. मैं आपको एक डेमो देके दिखाती हूँ. जस्ट यू हैव टू अप्लाई इट इन योर अंडर आई एरिया लाइक दिस. अगर आपके अंडर आई डार्क सर्कल्स हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है, इसको कंसील करने के लिए. ऊपर भी आप लगा सकते हैं, बट पहले इसको आपको आई प्राइमर अगर आपको लगाना है तो लगा लीजिए, फिर उसके ऊपर लगाना है. मैंने वैसे कुछ भी लगाया नहीं है, ऐसे अप्लाई कर रही हूँ. इधर एक मेरा छोटा मार्क्स है पिंपल का, तो उधर भी मैं थोड़ा लगाती हूँ. अभी मुझे क्या करना है, मुझे इस ब्यूटी ब्लेंडर से इसको अच्छे से अपनी स्किन के साथ ब्लेंड करना है, ताकि ये स्किन के कलर के साथ ब्लेंड हो जाए, फिर आप अपना आई मेकअप कर सकते हैं. तो दोनों तरफ मैं अच्छे से इसको ब्लेंड करती हूँ. मैं तो वैसे जल्दी जल्दी कर रही हूँ आपको दिखाने के लिए, आप इसको टाइम लेके करना है आपको, तो फिर अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा एंड आपकी फेस में ये काफ़ी अच्छा रहेगा. देखिए मेरा पिंपल का जो मार्क है वो कभी काफ़ी कम हो रहा है, एंड इट्स वर्किंग फाइन इन माय स्किन टोन. सो मेरे स्किन टोन के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा है. अगर आपका फिट स्किन टोन है या फिर डस्की स्किन टोन है तो फिर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं. मीडियम स्किन टोन है तो उसके लिए अच्छा है. फेयर स्किन टोन के लिए ये वाला शेड नहीं चलेगा, फिर आपको दूसरी शेड लेने की ज़रूरत है. बट ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, एंड ये काफ़ी कभी भी आप इसको कैरी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ इसका प्रॉब्लम नहीं होगा, जगह नहीं लेगा आपकी बैग में. सो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, एंड आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगे. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो फिर डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल, एंड डोंट फॉरगेट टू गिव इट अ लाइक. हैव अ लवली डे गाइस, बाय बाय.